गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, टुडे वी डिस्कस अबाउट द टॉपिक ऑफ एप्लाइड जूलॉजी, चैप्टर नंबर फर्स्ट, सेरिकल्चर। इन दिस चैप्टर वी सी इंट्रोडक्शन एंड टाइप्स ऑफ सिल्कवर्म। दिस इज द लार्वा ऑफ सिल्कवर्म। सेरिकल्चर, व्हाट इज सेरिकल्चर? द वर्ड सेरिकल्चर इज डिराइव्ड from the Greek word serikos. Seri means silk and kos means culture. The rearing of silkworm for production of silk is called as sericulture. In fact, sericulture refers to the mass scale rearing of silk producing organism in order to obtain silk. Silk is secreted by silk gland of the silkworm and it is fibrous protein of insect origin. Silk fiber consists of two types of protein, namely fibroin and sericin. The fibroin concentration is 80% and sericin concentration is 20%. China ranks first in the production of silk. India is the second largest producer of silk after China. It is also the largest consumer of silk in the world. In India, Karnataka is the largest producer of silk. India produces all varieties of silks, namely Tassar, Muga, Mulberry and Eri silk. What is sericulture? Sericulture or silk farming is the rearing of silkworm for the production of raw silk. This is the definition of sericulture. Sericulture is both an art and science of raising silkworm for silk production. Among species of silkworm, Bombyx mori is most widely used. Silk is known as queen of textile and biostill because of its strength. What is moriculture? Moriculture is the science of mulberry cultivation to rear silkworm for silk production. Bombyx mori feed specially on white mulberry leaves but also eat osage, oranges and lettuce. History of silk. A Chinese tale of the discovery of the silkworm's silk was an ancient empress Li Zhu, the wife of emperor. She was drinking tea under a tree when a silk cocoon fell into her tea and the hot tea loosened the long strand of silk. As she picked it out and started to wrap the silk thread around her finger, she slowly felt a warm sensation. When the silk ran out, she saw a small larva. She realized that this caterpillar larva was the source of the silk. She taught this to the people and it became a widespread. This is the history of silk. The photograph is Swazian silk from 8th century. China is the origin of sericulture. Chinese lady named Si Ling Xih invented mystery of silkworm cocoons accidentally. It is said that silk is discovered before 3000 BC. Art of silk production was secret up to 200 BC, about 2800 years. Trading of silk was through the Silk Road at the time. By about 300 AD, sericulture had spread to India from Korea. In 1857, world sericulture industry suffered from febrine disease. This almost destroyed the European sericulture industry. Different types of silkworms. There are five major types of silk of commercial importance obtained from different species of silkworm, which in turn feed on a number of food plants except mulberry. Other variety of silk are generally termed as non-mulberry silk.
इंडिया हैज अ यूनिक डिस्टिंक्शन ऑफ प्रोड्यूसिंग ऑल दिस कमर्शियल वराइटीज ऑफ सिल्क. सिल्क वर्म टाइप्स आर मलबेरी सिल्क वर्म, टसार सिल्क वर्म, ओक टसार सिल्क वर्म, इरी सिल्क वर्म एंड मुगा सिल्क वर्म. दिस इज द टेबल दैट शोज टाइप्स ऑफ सिल्क, साइंटिफिक नेम ऑफ सिल्क वर्म एंड फैमिली. होस्ट द सिल्क वर्म इज फीड ऑन होस्ट प्लांट एंड प्रोड्यूसिंग स्टेट्स. प्लीज नोट डाउन दिस टेबल एंड रिमेंबर इट. मलबेरी सिल्क वर्म. द बल्क ऑफ कमर्शियल सिल्क प्रोड्यूस्ड इन द वर्ल्ड कम्स फ्रॉम दिस वराइटी एंड ऑफन सिल्क जनरली रेफर्स टू मलबेरी सिल्क. मलबेरी सिल्क कम्स फ्रॉम द सिल्क वर्म बॉम्बिक्स मोराय विच सोलेली फीड्स ऑन द लीव्स ऑफ मलबेरी प्लांट. इन इंडिया द मेजर मलबेरी सिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु एंड जम्मू एंड कश्मीर. विच टुगेदर अकाउंट फॉर 92% ऑफ कंट्रीज टोटल मलबेरी रॉ सिल्क प्रोडक्शन. टसार सिल्क वर्म. टसार सिल्क इज जनरेटेड बाय द सिल्क वर्म एंथेरिया माइलिटा विच मेनली थ्रिव ऑन द फूड प्लांट्स असान एंड अर्जुन. इट इज लेस लस्ट्रस दैन मलबेरी सिल्क बट हैज इट्स ओन फील एंड एपियर. टसार सिल्क इज मेनली प्रोड्यूस्ड इन द स्टेट्स ऑफ झारखंड, छत्तीसगढ़ एंड ओरिसा बिसाइड्स महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश. टसार कल्चर इज द मेन स्टे फॉर मेनी ट्राइबल कम्युनिटी इन इंडिया. इरी सिल्क वर्म ऑल्सो नोन एज इंडी एंड इरंडी. इरी सिल्क इज द प्रोडक्ट ऑफ डोमेस्टिकेटेड सिल्क वर्म फिलोसेमिया रिसिनी दैट फीड्स मेनली ऑन कास्टर लीव्स. इरी कल्चर इज अ हाउस होल्ड एक्टिविटी प्रैक्टिस मेनली फॉर प्रोटीन रिच प्यूपी, अ डेलिकेसी फॉर द ट्राइबल. द सिल्क इज यूज इंडिजिनियसली फॉर प्रिपरेशन ऑफ चादर्स रैप्स फॉर ओन यूज बाय दिस ट्राइबल्स. इन इंडिया दिस कल्चर इज प्रैक्टिस्ड मेनली इन द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स एंड असम. इट इज ऑल्सो फाउंड इन बिहार, वेस्ट बंगाल एंड ओरिसा. मुगा सिल्क वर्म. मुगा ऑब्टेन फ्रॉम सेमी डोमेस्टिकेटेड मल्टी होल्टाइन सिल्क वर्म एंथेरिया असामेंसिस. व्हाट इज मीन्स बाय मल्टी होल्टाइन? मल्टी होल्टाइन मीन्स मोर दैन टू जनरेशन्स ऑफ लाइफ साइकल्स आर कंप्लीट इन वन ईयर. एंड यूनी होल्टाइन मीन्स ओनली वन जनरेशन ऑफ लाइफ साइकिल इज कंप्लीट इन वन ईयर. दिस गोल्डन येलो कलर सिल्क इज प्रीरोगेटिव ऑफ इंडिया एंड द प्राइड ऑफ असम स्टेट. मुगा कल्चर इज स्पेसिफिक टू द स्टेट ऑफ असम एंड एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ द ट्रेडिशन एंड कल्चर ऑफ दैट स्टेट. द मुगा सिल्क एंड हाई वैल्यू प्रोडक्ट इज यूज इन प्रोडक्ट्स लाइक सारीज, मेकर्स, चादर्स एटसेट्रा. इन दिस वीडियो वी सी अबाउट टाइप्स ऑफ सिल्क वर्म एंड इंट्रोडक्शन ऑफ सिल्क वर्म. इन नेक्स्ट लेक्चर वी स्टडी द लाइफ साइकिल ऑफ बॉम्बिक्स मोराय. प्लीज अटेंड द लेक्चर्स रेगुलरली. बिकॉज ऑफ COVID-19 वी टेक ऑल सिलेबस इन ऑनलाइन प्रोसेस. सो थैंक यू. हैव अ गुड डे फॉर एवरीवन.